तो हेलो दोस्तों, ये साइलेंसर में बहुत कॉमन मिस्टेक है। लेकिन कॉमन मिस्टेक में लोग जो गलती कर देते हैं कि नॉर्मल पेंट लगा देते हैं, सिंथेटिक पेंट लगा देते हैं मैट फिनिश का। तो ऐसी गलती आप मत करना। अगर आपका साइलेंसर ऐसा हो जाए तो आप घर पे ही कर सकते हो। ये वाला पेंट लेके आओ, हीट रेजिस्टेंस पेंट। ये 500 रुपये में मिल जाती है दोस्तों मार्केट में ईजिली। सबसे पहला प्रोसेस आप अच्छे से साइलेंसर को सैंड कर लेना जहाँ पर भी रस्ट लगी हो। उसके बाद में जो सरफेस होगा वो एकदम क्लीन होना चाहिए। ऐसा देख लो दोस्तों, ऐसा हो जाने के बाद में आप पूरे तरीके से सुखा लो साइलेंसर को। उसके बाद ये स्प्रे पेंट को पूरे में स्प्रे कर दो अच्छे से इवनली। जब ये कम्प्लीटली आपका स्प्रे हो जाएगा तो वो कंपनी वाली फिनिश आ जाएगी दोस्तों, और ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो फाइनल लुक आप देख सकते हो दोस्तों, कैसा लगा कमेंट में ज़रूर से बताना।